काला रंग नहीं पहना करो, काला कहीं बिछाया मत करो, काला अशुभ का सूचक होता है। अब भाई उनको कौन समझाए, जिसका आराध्य ही पूरा की पूरा काला हो उसको क्या बदलोगे? बताओ कौन कैसे मान ले कि काला अशुभ होता है? हिम्मत है तो बिहारी जी को बदल के दिखाओ, हिम्मत है तो हमारे राधा रमन जी को बदल के दिखाओ। श्रीनाथ जी देखो चारों तरफ काले ही काले। कौन कहता काला अशुभ होता है? काले से बढ़िया तो कोई जीवन में शुभ ही नहीं है। ऐसे हमारे ठाकुर जी जो शुभ का भंडार है, वो क्या शुभ लाए हैं।